क्या हुआ? हम होटल पहुंच गए यांग, बस चेक इन कर रहे हैं। अच्छे से आराम कर लो और कल से अच्छे से प्रैक्टिस शुरू कर देना। गेम से पहले खूब प्रैक्टिस करनी होगी। ठीक है। सीधी बात करो। यांग, ये तो थोड़ा महंगा है ना, यहाँ पर बिलियर्ड्स रूम लेना। क्या हम सब खर्च को बांट लें? ज़रूरत नहीं है, मैंने पेमेंट कर दिया है। नहीं, हमें बांटना चाहिए। तुम ज़्यादा पैसों की चिंता मत करो, गेम के बारे में सोचो। हाँ, अब मैं सोने जा रहा हूँ, बाय। कहा था ना, उसने आज तक हमें खर्च करने नहीं दिया। क्योंकि तुम्हें ठीक से कहना नहीं आता। अरे क्या है अरे तुम्हें? जाने दो, हम सबको पता है ये यांग का। मैं तो इमोशनल हो जाता हूँ उस विजिट को सोचकर। जब मैं यहाँ कई साल पहले आया था, मुझे मिस्टर आज भी क्वेन, याद है फिर वो। से पुराने दिनों की बात। चलो ऊपर और रेस्ट करो। अरे क्या मैं पुराने दिनों को याद नहीं कर सकता हूँ क्या? वो मुझे पसंद करती थी। ओह, गो। हाँ। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था, तब से ही तुम्हें जानने का मन था। पहली बार देखा? ये क्या बोल रहा है? कब की बात कर रहा है? उस बार में खिड़की के बाहर मैंने तुम्हें पहली बार देखा था। ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था। उस दिन बार में मैं तुमसे और भी बातें करना चाहता था, लेकिन मुझे लड़कियों से बात करना बिल्कुल भी नहीं आता है, इसलिए मुझे तुम्हें ड्रिंक ऑफर करनी पड़ी। यहाँ हो तुम? मैं तो जा रही हूँ, तुम क्यों आए? ओह, मुझे नींद नहीं आ रही थी तो नीचे आ गया। हैं? ये गुआ भी यहाँ है। चलो इनसे मिलवाता हूँ। ये है यिन गुओ, ये यांग की गर्लफ्रेंड। ओह आई सी, मिलके अच्छा लगा यिनगो। मैं आपसे छोटी हूँ, आप मुझे बस गुओ बुलाइए। अच्छा है, ठीक है, अब मैं चलती हूँ। ओके, बाय बाय। छोटी दुनिया। हाँ, डोंगसिन सिटी से बहुत प्लेयर्स आए हैं, लेकिन तुम सिर्फ चैंगयान से ही मिली। हाँ, कुछ भी अजीब नहीं लगा, वैसे भी हमें गेम में मिलना ही था। हाँ। अ, अ, एक बात और बता दूं मैं तुम्हें, लिन यांग बहुत स्मार्ट लड़का है। डोंगसिन सिटी की बहुत सी लड़कियां उसके पीछे थी। अ, मेरी बात सुनो, वैसे इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अगर वो अब भी उसके बारे में सोचती है, तुम्हें तो प्राउड होगा कि तुमने उसको अपना बना लिया है, और उसने तुम्हें पसंद किया। तुम्हें तो देखते ही प्यार हो गया था उसको। अब तो खुश हो? अगर खुश हो तो चलो कुछ खाने चलते हैं। मैं रात को घूम रहा था और एक अच्छा रेस्टोरेंट मिला मुझे। मैं डाइट पर हूँ। अरे कम ऑन, चलो ना।
अरे मुझे तो नहाते ही नीचे भेज दिया उसने। मुझे कुछ खाना खाना है ताकि मैं भी खुश रहूं। तुम्हें पता है, हाई स्कूल में एक लड़की ने उसे प्रपोज किया था, स्टेज पे खड़े होकर सबके सामने, एकदम ऐसे पूरे फिल्मी स्टाइल में, लाइट में खड़े होकर। तब उस लड़की ने उसे प्रपोज किया था। सारे के सारे क्लासमेट्स खड़े हो गए थे। अरे बस इतना ही नहीं, उसको तो बहुत से लव लेटर, गिफ्ट्स मिलते रहते थे। अरे मेरे स्कूल की तो कितनी लड़कियां और दूसरे स्कूल की भी, दोस्त, कॉम्पिटिटर, सब। तुम्हें पता नहीं है मुझे कितनी जलन होती थी। बाकी उन सबके बीच चैंग्यान तो बिल्कुल पागल हो गई थी। शुरू में मैंग जाइडोंग को भी वो बहुत पसंद थी, लेकिन उसने मना कर दिया। मुझे लगता है वो डोंगसिंग सिटी में सिर्फ लिन यांग के लिए है। भाई ने मुझे कभी बताया नहीं। वो तुमसे बड़ी है। जब तुम छोटी थी तब वो बहुत फेमस थी। वो जियाओ डोंग और ये यांग की जनरेशन से है। ये काफी अच्छा है। क्या हुआ? तुम यहाँ पर मेरी मदद कर रहे हो या मुझे परेशान कर रहे हो? मैंने काम कर दिया है। अब वो बहुत खुश है।